بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي. میرے پیارے ساتھیوں، یہ ایک بار ہمارے نبی دیکھیے، اوف سادگی دیکھیے اور سنجیدگی دیکھیے. ایک شخص آتا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کچھ کہنا چاہتا ہے. آپ نے کہا جی بولیے، میں ڈر رہا ہوں. آپ نے کہا کیا بات؟ جو سوچ کے آیا تھا بھول گیا. نبی کا چہرہ دیکھا، اتنا روب دبدبا، وہ بات کرنے کی ہمت ہی نہیں پڑ رہی. جیسے ہم جائیں دیکھیں ہمارے گاؤں میں آج تک چاپا کل نہیں لگا، میں جاتا ہوں ڈی ایم کے پاس، شکایت کرتا ہوں پولیس ادھیکاری کی. وہ گیا اور ڈی ایم صاحب کا جو دیکھا، جی جی کیسے آئے ہو صاحب؟ ہاں کیا ہوا صاحب؟ ہمارے گاؤں میں، ارے کیا بات ہے، ہمارے گاؤں میں چاپا کل نہیں لگا. جاؤ لگ جائے گا، جاؤ آپ کیا دیکھیں. ہاں جی سر. وہ آدمی ایسے ہی اللہ کے رسول کو دیکھ کر کانپ گیا ہوں. اللہ کے نبی اٹھے، ابن حبان کے صفحات پر اس منظر کو دیکھا جا سکتا ہے، ابن خزیمہ کی صحیح پر اس منظر، صحیح کے صفحات پر اس منظر کو دیکھا جا سکتا ہے. صحیح ابن خزیمہ، ابن حبان اللہ کے رسول کے پاس آتا ہے، شکایت کرنا چاہتا اپنے گاؤں والوں سے، کہہ کے آیا میں جاؤں گا اور اللہ کے رسول سے شکایت کروں گا اور انشاءاللہ وہ کام ہمارے یہاں ہوگا. کیوں نہیں ہوتا، ہمارا بھی حق ہے. لیکن کانپنے لگا. اللہ کے رسول اٹھتے ہیں اور اس کے دونوں کاندھے پکڑتے ہیں اور پکڑنے کے بعد کہتے ہیں کیوں ڈر رہے ہو؟ آپ نے جو جملے ادا کیے ان جملوں کو دیکھو. آپ نے فرمایا لست بملک، انی لست بملک، انا ابن امرأۃ تاکل القدیر. کیوں ڈر رہے ہو مجھ سے؟ میں بادشاہ نہیں ہوں، میں اس علاقے کا سردار بھی نہیں ہوں، میں اس علاقے کا بادشاہ بھی نہیں ہوں، میں بھی تمہاری طرح ایک انسان ہوں، مجھے بھی ایک ایسی عورت نے اپنے پیٹ سے پیدا کیا ہے. انا ابن امرأۃ تاکل القدیر، جو گوشت کے سوکھے ٹکڑے کھایا کرتی تھی. قدید، ابو داؤد میں بھی یہ روایت آئی ہے. قدید کہتے ہیں تین تین چار چار کلو گوشت کے بڑے بڑے ٹکڑوں کو. اونٹ کو وہ لوگ نہر کرتے تھے اور اونٹ کے گوشت کے بڑے بڑے ٹکڑے کر لیتے تھے، پانچ کلو کا، چار کلو کا، بڑے بڑے ٹکڑے، اور اس کو وہ نمک لگا کر، سالٹ وغیرہ لگا کر، نمک لگا کر دھوپ میں خشک کر لیتے تھے، اس کو سکھا لیتے تھے. اور جب وہ خشک ہو جاتا تھا تو پھر اسی میں سے وہ ایک پاؤ، سو گرام، دو سو گرام، پانچ سو گرام، تھوڑا تھوڑا نکال کے، کاٹ کاٹ کے، وہ دو مہینے، تین مہینے، چار مہینے، پانچ مہینے تک اسی خشک گوشت کو وہ کھاتے تھے. تو اس گوشت کو جس کو سکھا لیا جاتا اور خشک کر لیا جاتا نمک لگا کے، سالٹ لگا کے، اس کو قدید کہتے ہیں. آپ لوگ بھی بہت سے کام کرتے ہوں گے قربانی کا گوشت میں، ایسا کوئی حساب بنا لیتے ہوں گے کہ وہ پندرہ بیس دن چل جائے، چھ مہینہ بھی چلتا ہے، مولانا بتا رہے ہیں ہمارے. تو اللہ کے رسول نے کیا کہا؟ انا ابن امرأۃ تاکل القدیر. کیوں ڈر رہے ہو؟ میں بادشاہ نہیں ہوں، اپنی فریاد رکھو میرے سامنے، میں بھی ایک ایسی ماں کا بیٹا ہوں جو گوشت کے سوکھے ٹکڑے کھاتی تھی، جس کو تازہ گوشت بھی کھانا نصیب نہیں ہوتا تھا، مجھے ایسی ماں نے پیدا کیا، میں بھی غریب ماں کا بیٹا ہوں. واہ، تب اس نے اپنی بات رکھی. انسان کبھی بھگوان کا تصور نہیں آنے دیا، کبھی پیر اور بزرگ ہونے کا تصور نہیں آنے دیا. بیٹھے تو ساتھ میں، کھائے تو ساتھ میں، اور میڈیا والے ہوں تو لکھے. ایک ایسا منظر بھی تھا میرے نبی کے سامنے کہ پانچ یا چھ صحابی اللہ کے رسول کے ساتھ سفر کر رہے ہیں، راستے میں جنگل پڑا، ایک بکری بھی آپ کے ساتھ تھی. صحابہ نے کہا چلو ہم لوگوں کو بھوک لگی ہے، اسی بکری کو ذبح کر لیتے ہیں. بکری کو ذبح کر دیا،
सबने अपने अपने काम बांट लिए। एक साहबी बोले इस बकरी को जिबा मैं करूंगा, दूसरा बोला कि इसकी खाल मैं उतारूंगा, तीसरा बोला कि इसकी गोश्त की बोटियां टुकड़े मैं करूंगा, चौथा बोला खाना मैं तैयार करूंगा, सालन मैं तैयार करूंगा, और पांचवा बोला कि रोटी मैं बनाऊंगा। सब ने अपने अपनी ड्यूटी ले ली। अल्लाह के रसूल बैठ गए, आपने फरमाया साथियों मेरे लिए भी कोई काम बताओ। नरेंद्र मोदी कहेगा, योगी बोलेगा, अल्लाह के नबी कहते हैं साथियों मेरे लिए भी काम बताओ। और देखो वो काम किसी को याद नहीं है, और सबसे मुश्किल काम वही है, अभी बताता हूं। अल्लाह के नबी ने कहा मेरे लिए भी कोई काम बताओ। कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप आराम से बैठिए। अल्लाह के नबी ने कहा मेरे लिए भी कोई काम बताओ। कहा कोई काम नहीं, आप आराम करिए। आपने कहा नहीं नहीं नहीं, तुम सब काम करो और मैं आराम करूं? नहीं। सारे साहबा हंसने लगे, कहने लगे सबने अपने अपने काम ले लिए, अब कोई काम ही नहीं है, आप आराम कीजिए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अभी काम चेंज कर लो, जो करना हो मुझे भी इन कामों में से कोई काम दे दो। वो कहने लगे अल्लाह के रसूल कोई काम ही नहीं है, बकरी ये जिबा करेगा, खाल ये उतारेगा, बोटियां ये करेगा, सालन ये तैयार करेगा, आटा गूंदने का काम इसका, रोटी पकाने का इसका, अब कोई काम ही नहीं है। आपने कहा एक काम बाकी रह गया है। साहबा समझे यार सब तो काम हम लोगों ने बांट ही लिए, अब काम रह क्या गया। तो कहने लगे मजाक में, अगर कोई काम बाकी रह गया तो वो आप कर लीजिएगा, है ही नहीं कोई काम। अल्लाह के नबी ने फरमाया एक काम बाकी है, और वो काम ये है कि सालन पकाने के लिए, रोटी पकाने के लिए आग जलाने की जरूरत पड़ेगी, और आग जलाने के लिए लकड़ियों की जरूरत पड़ेगी, लिहाजा लकड़ियां लाने का काम मेरा, जंगल जाने का काम मेरा, लकड़ियां काटने का काम मेरा। सहाबा कहने लगे फिदा का अभी वो उम्मी या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान है अल्लाह के रसूल, ये बड़ा मुश्किल काम है, ये काम मैं कर लूंगा, काम चेंज कर लो, मेरा काम आप ले लो, आपका काम मैं। आपने कहा जिसकी किस्मत में जो आया वो आ गया, मैं अपना काम चेंज करने के लिए तैयार नहीं। और फिर उस सूरज की निगाहों ने देखा इमाम कायनात दिन के उजाले में, फिर लकड़ियां इकट्ठी करने के लिए जंगल के अंदर जाते हैं और अपने हाथ से लकड़ियां काटते हैं और काट कर लाते हैं, और लाने के बाद अपने हाथ से चूल्हे में रखते हैं और आग भी लगाते हैं। मेरे प्यारे साथियों ये सादगी थी, ये संजीदगी थी इमाम कायनात की, कि आप जब साथ में रहते थे तो आप साथ में काम भी करते थे, जो काम आप कर रहे हैं वो हम भी करेंगे। मेरे प्यारे साथियों ये तमाम चीज़ें होनी चाहिए, ये सादगी थी, और ये उसी के अंदर हो सकती है जिसको इमाम कायनात बना कर भेजा गया हो, और जिसने अपने आप को कभी भगवान होने का तसव्वुर न किया हो, और अपने आप को कभी बड़ा न समझा हो, बड़ा समझने भी नहीं दिया हो। सहाबा कराम नबी अकरम को जब देखते थे आ रहे हैं तो वो खड़े हो जाते थे, अल्लाह के नबी उनको मना करते थे कि नहीं मुझे देखकर खड़े मत हुआ करो, मुझे देखकर मेरी इज्जत करना चाहते हो तो मैंने तुम्हें जो बातें बताई हैं, जो अमल किए उस पर अमल करो, बस मेरी इज्जत हो एहतराम हो जाएगा, मेरी लाइफ शरीयत की पैरवी और इत्तिबा करो ये तुम्हारा काम हो जाएगा, यानी तुम अपने मकसद में कामयाब हो जाओगे। ये संजीदगी और सादगी थी मोहम्मद रसूलुल्लाह की। हजरत अनस बयान करते हैं कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यऊदुल मरीज व यशहदुल जनाजा व यरकबुल हिमार व युजीबु दावतल अब्द। बुखारी के अल्फाज हैं, हजरत अनस इस हदीस के रावी हैं, फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी के अंदर संजीदगी का यह हाल था कि कोई भी हो मरने, कोई भी हो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी आयादत करने के लिए जाया करते थे। काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यऊदुल मरीज, कभी सुन ले कि फला आदमी बीमार है आप आयादत के लिए जाएंगे, चाहे वो मुसलमान साहबी हो या गैर मुस्लिम यहूदी हो,
कोई भी हो बीमार है तो आप उसकी आयादत करने जाते थे। एक बार एक यहूदी का बच्चा बीमार हुआ, अल्लाह के नबी की खिदमत क्या करता था, 12 साल लगभग उसकी उम्र थी। आप उसकी आयादत के लिए पहुँचे, अल्लाह के नबी उसके पास पहुँचे तो वो आखिरी सांसें ले रहा था, आखिरी सांसें ले रहा था, यानी मरने का बिल्कुल करीब था। अल्लाह के नबी ने उसको देखा, सोचा ये बच्चा जहन्नम की आग में क्यों जले। फरते मोहब्बत में आपकी जबान से जुमले निकल गए, बेटे कलमा पढ़ लो, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलु, अदा कर लो। उस 12 साल के बच्चे ने अपने बाप की तरफ देखा, यानी मैंने आज तक आपकी नाफरमानी नहीं की, आखिरी वक्त में कैसे करूँ। उसके बाप ने अपने बच्चे की निगाहें देखी, वो जानता था मेरा बेटा नबी की खिदमत करता था और नबी अकरम की बातें घर में बताता था, वो अल्लाह के नबी से बड़ी मोहब्बत करता था और उनको सच्चा मानता था। तो उसके बाप ने उसके इशारे को समझकर कहा, बेटे अबुल कासिम की फरमा बरदारी कर लो, जो अल्लाह के नबी कह रहे हैं तुम मान लो, तुम उनकी बातें बताया करते थे, तुम्हारा दिल इनकी बातों पर भरता है तो कबूल कर लो। उस बच्चे ने मुस्कुराकर अपने बाप की इजाजत के बाद कलमा पढ़ लिया, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और कलमा पढ़ा और मुस्कुराते हुए ही उसकी आंखें छत से टकरा गईं और इंतकाल कर गया, उसकी रूह निकल गई। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बिस्तर से उठे, ये कहते हुए उठे, अल्लाह सारी तारीफें तेरे लिए हैं जिसने इस बच्चे को आखिरी वक्त में जहन्नम की आग से बचा लिया, जहन्नम में जलने से बचा लिया, अनकज़हु मिनन्नार, जिसने इस बच्चे को जहन्नम से नजात अता फरमाई। गौर करो, न सिर्फ बड़ों की बल्कि बच्चों तक की आयादत के लिए अल्लाह के रसूल जाया करते थे। यहाँ तो पैसे वाला आदमी बीमार होगा तो जाएंगे, मुखिया जी बीमार होंगे गांव के तो जाएंगे, एक गरीब आदमी अगर बीमार हुआ तो कौन जाएगा यार। सीखो, शायद यही वो तालीमात थी जिसको देखकर उस साइंटिस्ट ने कहा था कि दुनिया का सबसे बेहतर मजहब कोई है तो वो इस्लाम है। उस बुढ़िया की आयादत जो कूड़ा फेंक दिया करती थी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, आप जा रहे हैं वो गुजरते थे और वो बुढ़िया ऊपर से कूड़ा फेंकती थी, बीमार हुई कूड़ा नहीं फेंका गया, आप बैठ गए, लोगों ने कहा क्यों बैठे, कहा बुढ़िया का इंतजार कर रहा हूँ कहीं उसको तकलीफ ना हो मैं चला जाऊँ, बाद में उसको पता चले कि मोहम्मद ने, कोई क्या कहेगा, कूड़ा फेंकवाने के इंतजार में बैठ जाए तो आदमी क्या कहेगा, मौलाना जर्जीस यहाँ क्यों बैठे हो, ये आदमी रोज़ पत्थर मारता था आज नहीं मार रहा, मैं बैठा हूँ शायद वो आए पत्थर मारे, क्या कहेंगे आदमी बेवकूफ़ है पागल, ये अपने आप पत्थर पड़वा रहा है। लोगों ने बताया वो बुढ़िया नहीं आएगी आज, कूड़ा नहीं फेंकेगी, वो तो बिस्तर से उठ ही नहीं पा रही है। सीरत नबी पढ़ी अल्लामा इब्ने हिशाम की, अल्लाह के रसूल ने जब सुना वो बूढ़िया बीमार है तो आप आगे बढ़ गए और उसके पास चले गए, आपके पास चंद खजूरें दी, दरवाजे को दस्तक दी, बुढ़िया ने सोचा मेरा बेटा इट आया होगा, उसने कहा दरवाजा खुला अंदर आ जा, आपने दरवाजा खोल दिया, अंदर गए तो उसने देखा ये तो बड़ा अजीब मामला है, जिसके ऊपर मैं कूड़ा फेंकती थी वो मेरे पास आया है, आप बैठ गए, आपने उस बुढ़िया के ऊपर दम भी किया। सीरत उन नबी में अल्लामा इब्ने हिशाम की लिखा है, आपने उसके ऊपर दम भी किया और आपने उसको खाने के लिए खजूरें भी दी और आपने उसकी आयादत करने के बाद फरमाया, माँ जब तक तू बीमार है मैं तेरी देखभाल करूँगा, मैं तुझे देखने के लिए आऊँगा और तेरे बेटे अगर तुझे कुछ नहीं समझते तो कोई बात नहीं, मैं भी तो तेरा बेटा हूँ। ये कहकर आप चले गए, चलने लगे, जैसे गए उस बुढ़िया ने पीछे से नबी की चादर पकड़ ली और बैठने की तरफ इशारा कहा, फिर उठाने के लिए कहा, उस बुढ़िया को अल्लाह के नबी ने उठाया, उसने नबी के कंधे पर अपने हाथ रख लिए, कहने लगी मैं कूड़ा फेंकती थी, मैंने दूर से तेरे चेहरे को देखा, हाय मोहम्मद आज करीब से मैं तेरे चेहरे को देख रही हूँ, मेरे दिल ने गवाही दे दी, ये चेहरा झूठे का चेहरा नहीं हो सकता, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। ये किरदार पेश करो, महात्मा गांधी ने यही तो कहा था, क्यों ये 40-40 दिन के चिल्ले लगा रहे हो मस्जिदों में जाके और 4-4 महीने की जमातें लेके जाते हो, अच्छा काम है तुम कर रहे हो, दीन की दावत दे रहे हो चलो, लेकिन
اگر محمد رسول اللہ کا اخلاق پیدا کر لو اپنے اندر تو یہ سب کچھ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں پڑے گی، دنیا تمہیں دیکھ کر خود بخود مسلمان ہوتی چلی جائے گی۔ یہ مہاتما گاندھی نے جملے کہے تھے۔ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعود المریض، اللہ کے نبی مریض کی عیادت کیا کرتے تھے، ویشہد الجنازہ اور جنازے میں شرکت بھی فرمایا کرتے تھے۔ مرنے والا چاہے صحابی ہو یا کوئی اور، جس کا بھی جنازہ ہو آپ اس کی شرکت کیا کرتے تھے۔ جنگ احد، اگر احد کے شہداء کو دفن کر رہے ہیں، معاف کیجئے آپ اور بڑے بڑے صحابہ کا آپ نے اگر تدفین کی ہے، آپ نے ان کو دفن کیا اور کسی کی جنازے کی نماز پڑھائی، تو اتنا یاد رکھیے گا، اتنا یاد رکھیے گا کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ نے کافروں کے جنازوں میں بھی شرکت کی ہے، منافقوں کے جنازوں میں بھی آپ نے شرکت کی ہے۔ ایک یہودی کا جنازہ دیکھا تو آپ بیٹھے تھے، یہودی کا جنازہ آیا تو آپ کھڑے ہو گئے۔ دیکھیے زندہ آدمی کو دیکھ کر کھڑے نہیں ہوئے، لیکن جنازہ آیا تو آپ کھڑے ہو گئے۔ جب وہ جنازہ آگے گزر گیا، صحابہ نے کہا اے اللہ کے نبی، یہودی کے جنازے پر بھی آپ کھڑے ہو گئے؟ آپ نے اس کا جواب یہ دے کر دیا، میں جنازہ دیکھ کر کھڑا نہیں ہوا، میں اس مرنے والے آدمی کے رشتہ داروں کے غم میں میں شریک ہوا۔ انسانیت کے اخلاق میں، انسانیت کے سبق یہی ہے کہ ہم ان کے غم میں شریک ہوں۔ مرنے والا بھی تو انسان تھا، یہودی تھا تو کیا تھا، یہودی تھا تو کیا ہوا، تھا تو انسان۔ آپ اس کے جنازے آپ کھڑے ہو گئے۔ رہا عبداللہ ابن ابی ابن سلول، جو نبی اکرم کو گالی دیا کرتا تھا، جب یہ مرتا ہے اللہ کے رسول اپنی چادر دے دیتے ہیں، آئے عبداللہ ابن ابی کے بیٹے یہ چادر اپنے باپ کو اڑا دے۔ عبداللہ ابن ابی کے اوپر چادر ڈال دی گئی۔ حضرت عمر نے کہا اے اللہ کے نبی، اس چادر کو آپ ایک منافق کو دے رہے ہیں جس نے آپ کو گالی دی زندگی بھر اور آپ کی بیوی اماں عائشہ پر تہمت لگائی۔ تو آپ نے فرمایا اے عمر، اگر میری چادر کفن کی جگہ پہ ڈال دینے سے اگر اللہ اس کے عذاب میں کچھ کمی کر دے تو میرا کیا بگڑ جائے گا اور میری رحمت میں کیا کمی آ جائے گی؟ عبداللہ ابن ابی کا بیٹا بولا آپ کو جب اتنا ہی رحم ہے تو اے اللہ کے نبی، میرے باپ کی جنازے کی نماز بھی پڑھا دیجئے۔ آپ نے کہا لے کے چلو۔ جنازے کی نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہو گئے، حضرت عمر نے پیچھے سے پکڑا، اے اللہ کے نبی، ہم اس کی جنازے کی نماز نہیں پڑھانے دیں گے، یہ آپ کو زندگی بھر گالی دیتا تھا اور حضرت عائشہ کو زنا کی تہمت اسی نے لگائی، آپ کو پورے مہینے پریشان اسی نے کیا۔ آپ نے فرمایا عمر، اس کی جنازہ پڑھانے سے مجھے تم کیوں روک رہے ہو؟ چھوڑو، میں اس کا جنازہ پڑھاؤں گا، اگر میری دعائیں مغفرت کر دینے سے اللہ اگر اس کو بخش دے یا اس کے عذاب میں کمی کر دے تو میرا کیا بگڑ جائے گا۔ آپ آگے بڑھتے ہیں، اللہ اکبر کہنے والے تھے، آپ ابھی عبداللہ ابن ابی کے پیچھے کھڑے ہیں، آپ نماز پڑھانے کے لیے تیار ہو رہے ہیں، ادھر بھی اللہ نے جبریل کو بھیج کر محمد رسول اللہ کو منع کر دیا، آپ 70 مرتبہ بھی اس کے لیے دعائیں مغفرت کریں گے تو ہم آپ کی دعا قبول نہیں کریں گے۔ آپ پھٹ جاتے ہیں، کہتے ہیں اے عبداللہ ابن ابی کے بیٹے، مجھے تیرے باپ کا جنازہ پڑھانے میں کوئی تکلیف نہیں ہے، لیکن اللہ نے جبرائیل کو بھیج کر مجھے منع کر دیا ہے۔ اے عبداللہ ابن ابی کے بیٹے، تیرے رب نے، میرے رب نے فرما دیا، اگر 70 مرتبہ بھی اس کی جنازے کی نماز پڑھو گے اور دعائے مغفرت کرو گے تب بھی ہم اس کو بخشیں گے نہیں، اس کو ہم چھوڑیں گے نہیں۔ اے عبداللہ ابن ابی کے بیٹے، اگر میں 75 مرتبہ پڑھا دوں اور اللہ بخش دے، اگر مجھے یہ معلوم ہو جائے تو میں 75 مرتبہ پڑھانے کے لیے تیار ہوں، لیکن میرا رب تیرے باپ کو بخشنے کے لیے تیار نہیں، اس نے منع ہی کر دیا کہ اس کا جنازہ مت پڑھاؤ، میں اب ہٹ رہا ہوں۔ اب آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ اللہ کے رسول جنازے میں بھی شرکت کیا کرتے تھے، نہ صرف اپنے اوپروں کے، غیروں کے بھی جنازوں میں جایا کرتے تھے اور اس میں بھی شرکت کیا کرتے تھے۔ کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعود المریض ویشہد الجنازہ یجیب الدعوہ، اور مریض کی عیادت کرتے تھے اور جنازے میں شرکت کیا کرتے تھے، ویرکب الحمار ویجیب دعوت اللد ویرکب الحمار، اور گدھے کی سواری کر لیا کرتے تھے۔ یہ مین چیز ہے سنجیدگی پر جو بتانا چاہتا ہوں۔ میرے پاس کل تک سائیکل تھی، ہم سائیکل سے سفر کرتے تھے،
जहेज में हमें मोटरसाइकिल मिल गई। अब मोटरसाइकिल चलाने के बाद हम जल्दी साइकिल पर नहीं बैठते हैं, पेट्रोल ख़त्म हो गया साइकिल से जाऊँ, हट मैं जाऊँगा। मोटरसाइकिल चलाने के बाद साइकिल चलाना अच्छा लगेगा? और जो मोटरसाइकिल चलाता हो अचानक उसको कार मिल जाए और भीख में मिली हो, ससुर ने इंटरनेशनल भिखारी समझ के दामाद को दे दी हो, तो फिर उसकी तो बात ही अलग। जल्दी से मारुति और कार पर बैठने वाला, फोर व्हीलर पर बैठने वाला फिर मोटरसाइकिल जल्दी नहीं चलाता। लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह को देखिए, आप तो ऐसी सवारी पर बैठ चुके थे जिससे फास्ट कोई सवारी नहीं है, बुर्राक, जिसका मुकाबला ना मोदी का हेलीकॉप्टर कर सकता है ना योगी का हेलीकॉप्टर, जिसका मुकाबला ना ओबामा का और आज के ट्रंप का फ्लाइट जो 15,000 मील फी घंटे की रफ्तार से चलता है वो भी उसका मुकाबला नहीं कर सकता, जिस बुर्राक पर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह बैठे। एक ही रात में बैतुल मुकद्दस हुआना, उसी रात में जन्नत और जहन्नम का मुआयना करना और जमीन पे वापस आ जाना, लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। लेकिन इतनी ऊंची सवारी पर बैठने के बावजूद भी जब दुनिया में आए तो आपने ये नहीं कहा कि हम गधे की सवारी नहीं करेंगे, वयर कबुल हिमार, संजीदगी ये देखिए कि आप गधे पर भी बैठ जाया करते थे और गधे की सवारी भी कर लिया करते, गधे पर बैठते। आज मौलाना जर्जीस को अगर चुन्नी घाट वाले गधे पे डाल दें तो जनाजा निकल जाएगा जर्जीस साहब की इज्जत का। हैं, बाइक से नहीं छोड़ा हमें स्टेशन पर, गधे पर डाल दिया। अल्लाह के रसूल गधे पर बैठ जाते, ये संजीदगी थी। वयुजीबु दावत अल अब्द, ये भी संजीदगी, अपने गुलाम की दावत को कबूल कर लेते थे। गुलाम, वो ज़ैद इब्ने हारिसा का वाकया उठाओ, उसके साथ बैठकर खाना खाते थे अल्लाह के रसूल। वो गुलाम था जो खरीद कर लाया गया था और हजरत खदीजा के भाई ने खदीजा को दे दिया था, और खदीजा जब निकाह की अल्लाह के रसूल से तो हजरत खदीजा ने उस गुलाम को अल्लाह के रसूल की खिदमत के लिए वक्फ कर दिया, वो नबी अकरम की खिदमत के लिए वक्फ हो चुका था। लेकिन कितना प्यार दिया होगा उस गुलाम को अल्लाह के रसूल ने कि जब उसके बाप को और उसके चचा को पता चला कि मेरा भतीजा और मेरा बेटा मोहम्मद के पास है, वो लोग लेने आए और मोहम्मद रसूलुल्लाह से कहने लगे कि मेरा बेटा जैद आपके पास है, ये उसका चचा है, हम लोग बहुत सा पैसा माल दौलत लेकर आए हैं, अल्लाह के नबी आप जो कहेंगे मैं आपको देने के लिए तैयार हूँ, मेरा बेटा खो गया था और अगवा कर लिया गया था और उसको बाजार में बेच दिया गया था, और इस तरीके से बेच कर वो खदीजा के भाई के पास आया, खदीजा के भाई ने खदीजा को दिया और खदीजा ने आपसे निकाह किया तो वो गुलाम आपको दे दिया, आए अल्लाह के नबी मैं उसको बेचना नहीं चाहता था लेकिन वो मेरा बेटा है, लेकिन वो आज आपकी गुलामी में। आपने कहा किसकी बात कर रहे हो? मैं जैद की बात कर रहा हूँ, मैं उसका बाप हारिसा हूँ, ये उसका चचा है, मैं अपने बेटे को लेने आया हूँ और उसके बदले में आप जितना चाहे मुझसे रकम ले लें, रुपया सोना चांदी जो चाहे मुझसे ले लें, लेकिन मेरा बेटा मुझे दे दे। अल्लाह के नबी ने फरमाया मैं एक फैसला करता हूँ, ये माल दौलत मुझे नहीं चाहिए, अपने पास रखिए, मैं एक फैसला करता हूँ और फैसला ये है कि मैं आपके बेटे को आपके पास बुलाता हूँ और मैं इजाज़त देता हूँ, अगर वो आपको पहचान लेता है तो आप उसको ले जाइए, अगर वो ये कहता है कि ये मेरे बाप हैं ये मेरे चचा हैं तो आप ले जाइए, अगर वो आपके साथ जाना चाहे तो हम भेजने के लिए तैयार हैं और हम पैसा भी नहीं लेंगे, रकम भी कीमत भी नहीं लेंगे, लेकिन अगर वो मुझे छोड़ने के लिए तैयार नहीं हुआ, अगर वो मुझे छोड़ने के लिए तैयार नहीं हुआ तो आप ज़बरदस्ती लेके नहीं जा सकते हो, क्योंकि जो मुझसे मोहब्बत करता है तो मैं भी उससे मोहब्बत करता हूँ, फिर मैं उसको ज़बरदस्ती आपको नहीं दूंगा। कहा ठीक है। वो सोच रहा था बाप
कि बेटा आएगा गुलामी से आज़ादी की ज़िंदगी को तरजीह देगा और अभी कहेगा नहीं अब्बू ले चलो मुझे यहाँ से। आपने आवाज़ दिया है जैद इधर आओ। जैद इब्न हारिसा आते हैं अल्लाह के नबी के पास बैठ जाते हैं। आपने कहा इनको पहचानते हो? जैद ने कहा हाँ अल्लाह के नबी मैं पहचानता हूँ। कहा कौन है? कहा ये मेरे अब्बू हैं और ये मेरे चचा हैं। अब देखिए अल्लाह के नबी की बात, आए जैन तुम्हारे बाप तुम्हें लेने के लिए आए, तुम्हारे चचा तुम्हारे तुम्हें लेने के लिए आए हैं, घर पे तुम्हारी माँ का रो रो के बुरा हाल है, तुम्हारी जुदाई उन पे बर्दाश्त नहीं हो रही है, इन्होंने तुम्हारी दास्तान से बताई है कि तुम अगवा कर लिए गए फिर बाजार पे बेच दिए गए और ऐसे हम तक पहुंचे हो, मैं तुम्हें इजाजत देता हूं कि तुम्हारे माँ बाप तुम्हें लेने आए, तुम इनके साथ चले जाओ। कहने लगे अय अल्लाह के नबी क्यों मुझसे कोई गलती हो गई? आपकी खिदमत में आपकी सेवा में मैंने कुछ गलती की है? कहा नहीं। फिर आप मुझे क्यों भेजना चाह रहे हैं? कहा नहीं मैं नहीं भेजना चाहता, लेकिन आपके बाप हैं आपके चचा हैं माँ का रो रो के बुरा हाल है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ऐसा है तुम अपने बाप के साथ जाओ। जैद ने कहा अल्लाह के रसूल मुझे आपने गुलाम की तरह रखा ही कहाँ है, मैं आपको छोड़ के नहीं जा सकता। बाप ने हारिसा ने डांटते हुए कहा बेटे तुम गुलामी की जिंदगी को तरजीह दे रहे हो जबकि मोहम्मद रसूलुल्लाह तुम्हें आज़ाद करने के लिए तैयार है, फिर भी तुम आज़ादी की जिंदगी नहीं जीना चाहते हो, मेरे साथ नहीं चलना चाहते हो, तुम्हारे भाई बहन घर में तुम्हारे और भी तो रिश्तेदार इंतजार कर रहे हैं, माँ का बुरा हाल है। हजरत जैद का जवाब ये था आए अब्बू जान मुझे घर में आपने जो प्यार दिया, चचा ने जो प्यार दिया, मोहम्मद रसूलुल्लाह की मोहब्बत के आगे वो उसका श्रेयाशीर भी नहीं है, दसवां हिस्सा भी नहीं है। अल्लाह की कसम मोहम्मद रसूलुल्लाह अपनी औलाद से भी ज़्यादा मुझे तरजीह देते हैं, अपने बेटों से ज़्यादा मुझे तरजीह देते हैं। खाना खाते हैं तो पहले मेरे बारे में पूछते हैं कि जैद ने खाना खाया या नहीं, पानी पीते हैं तो पहले जैद के बारे में मेरे बारे में पूछते हैं कि पानी पिया कि नहीं पिया। मैं इसी गुलामी की ज़िंदगी को तरजीह दूँगा, अगर ये गुलामी प्यार भरी गुलामी अगर आजादी से बेहतर है तो मैं इस गुलामी को तरजीह दूंगा। आपने कहा ऐ जैद के वालिद अब मैं जबरदस्ती इसको नहीं भेज सकता हूं। जब जैद की मोहब्बत देखी तो वो लोग खुशी खुशी चले गए, ये सोच करके चलो हमसे भी ज्यादा प्यार या मोहम्मद रसूलुल्लाह ने दिया है, जैद को छोड़कर चले गए लेकिन खुश थे कि चलो मेरा बेटा आराम से है, उससे वो सुरूक नहीं किया जा रहा है जो आम गुलामों से किया जाता है। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को करार ना आया, जैद ने अपने माँ बाप से ज़्यादा मुझे तरजीह दी, आप अपने जैद को पकड़े और खाने काबा की तरफ ले कर गए और काबा में जितने लोग मौजूद थे उनको गवाह बना कर का लोगों याद रखो आज से जैद मेरा बेटा है, आज से ये जैद इब्ने मोहम्मद है, ये मोहम्मद का बेटा जैद है, आज से ये जैद इब्ने हारिसा नहीं ये जैद इब्ने मोहम्मद है। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये कहा कि ये मोहम्मद का बेटा जैद है मेरी विरासत में से इसका हिस्सा भी लगेगा इसको हक भी मिलेगा, जब आपने ये फरमाया तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान की आयत नाजिल फरमा दी कि आप किसी दूसरे के बेटे को अपना बेटा नहीं कह सकते हैं, दूसरे की औलाद को अपनी औलाद नहीं कह सकते हैं, जैद इब्ने हारिसा ही रहेंगे, जैद इब्ने मोहम्मद नहीं हो सकते हैं, इनकी मां वही है जिन्होंने उनको अपने पेट से जना है, आपके कहने से कोई मां नहीं हो जाएगा और आपके कहने से कोई बाप नहीं हो जाएगा, आप बाप का सुलूक कर सकते हो लेकिन बाप कहला नहीं सकते। मेरे प्यारे साथियों जैद के साथ ये मोहब्बत थी और उन्हीं के साथ अल्लाह के नबी खाते भी थे। आप हजरत अनस बयान करते हैं वजीबु दावत अलाद आप गुलाम की दावत कबूल भी कर लिया करते थे, ये सलूक था नबी अकरम का, ये संजीदगी थी नबी अकरम की। तो ये संजीद देखिए आप भगवान कहलाने वाले देखें और मोहम्मद रसूलुल्लाह ने रसूल बनने के बावजूद भी अपने आप को कभी बड़ा साबित नहीं कर किया और लोगों के सामने छोटे ही बनकर पेश अपने आप को पेश किया, क्योंकि जिसको अल्लाह ने बड़ा बनाया हो वो मेरे भाइयों अपने आप को छोटा बनाने से छोटा नहीं हो सकता है। तो ये चंद बुनियादी बातें मैंने आपके सामने रखी हैं।